3 साल पहले ये चैनल शुरू किया था। सपना था स्टूडेंट्स की हेल्प करने का। फिर जिंदगी बिजी हो गई और चैनल रुक गया। पर आप जैसे लोगों की वजह से मैं वापस आया हूं। अब मैं लेकर आया हूं एक पावरफुल 5 दिन का प्रोग्राम, हाउ टू क्रैक इंटरव्यू इन इंग्लिश। हर दिन एक नया वीडियो, एक नई स्ट्रैटेजी, और कोर्स कंप्लीट करो तो मुफ्त सर्टिफिकेट भी मिलेगा। अगर जॉब चाहिए तो सिर्फ तैयारी नहीं, स्ट्रैटेजी चाहिए। सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन दबाओ और मिलते हैं कल नए एपिसोड के साथ।